दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि हमारे पास में नेक बैंड जो है वो नेक बैंड में अगर वॉल्यूम का बटन काम नहीं कर रहा है, जो वॉल्यूम का बटन है अगर ये काम नहीं कर रहा है और वॉल्यूम बढ़ाने से कम होता है या फिर ज़्यादा होता है, ऐसा समस्या अपने आप या फिर अपने आप कम ज़्यादा हो रहा है, तो या फिर ये भी समस्या है कि आपके इन स्पीकरों में किसी एक में आवाज़ नहीं आ रहा है या फिर दोनों में ही आवाज़ नहीं आ रहा है, तो आप उसको कैसे सही कर पाओगे, ये सब आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा। वीडियो थोड़ा सा भी अगर वीडियो स्किप करेंगे तो आप लोगों को फिर समझ में नहीं आएगा, तो दोस्त आप लोग थोड़ा सा वीडियो को स्किप मत करिएगा। अब मैं शुरू करता हूँ किस तरह से इसको रिपेयर करना है। उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपके लाइक से हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है, तो इसलिए एक लाइक कर दिया कीजिए। अब हम इसको शुरू करते हैं किस तरह से इसको बनाना है। तो सबसे पहले हमें देखना है वॉल्यूम बटन। ये जो वॉल्यूम का बटन है ये काम नहीं कर रहा है। ज़्यादा करते हैं तो ज़्यादा नहीं होता है, कम करते हैं तो कम नहीं होता है, और कभी कभी अपने आप ही ज़्यादा कम होने लगता है। इसमें मैं आप लोग का आवाज़ सुना देता, लेकिन माइक का आवाज़ इसके में जाएगा नहीं, माइक से इसमें आवाज़ इसका आवाज़ माइक में पहुंचेगा नहीं, तो मैं सुना नहीं सकता हूं। लेकिन ऐसा समस्या अगर आप लोगों के किसी भी नेक बैंड में आता हो तो आप उसको खुद से सही कर पाओगे इस वीडियो को देखने के बाद में। तो सबसे पहले मैं इसको कनेक्ट करता हूँ, कनेक्ट करके आप लोगों को दिखाता हूँ। तो मैं इसको कनेक्ट करने के लिए ब्लूटूथ ऑन करूँगा और सर्चिंग में लूँगा तो सर्चिंग में आएगा। इसका नाम टाइजेंसी है, तो टाइजेंसी इसका सर्चिंग में आ रहा है, टाइजेंसी नाम है, तो इसका आ रहा है, देखिए टाइजेंसी नाम है इसका, और यही आएगा सर्चिंग में। तो यहाँ पर सर्च करने से टाइजेंसी आ रहा है, यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे टाइजेंसी यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है। तो मैं इसको वापस यहाँ पे कनेक्ट करूँगा, लेकिन उससे पहले इसको चालू करना ज़रूरी है। पहले मैंने इसके पहले कनेक्ट किया था तो उसमें उसका नाम दे रहा था। अब देखिए फिर से अगर मैं स्कैन करूँगा तो यहाँ पे आ जाएगा टाइजेंसी लिखा हुआ नीचे। तो यहाँ पे टाइजेंसी लिखा हुआ आ चुका है यहाँ पे, और मैं इसको कनेक्ट कर लेता हूँ। कनेक्ट हुआ तो ये ऑटोमेटिक ये जो लाइट है ये इस तरह से नहीं जलेगा। तो यहाँ पे मैंने इसको कनेक्ट कर रहा है, ये कनेक्ट हो गया, लाइट बंद हो गया और ये कनेक्ट इसके में हो गया है। बाकी वॉल्यूम का जो बटन है, वॉल्यूम का बटन बिल्कुल भी काम नहीं करता है। आगे करो तो आगे नहीं होगा, पीछे करो तो पीछे नहीं होगा, कुछ भी काम नहीं करता है। तो उसी को हम लोग इसमें सही करने वाले हैं। कुछ भी काम यहाँ पे नहीं कर रहा है, ज़्यादा कम करने से कुछ भी काम नहीं करता है। तो उसके लिए हमें इसको खोलना पड़ेगा सबसे पहले। तो सबसे पहले हमें इसको ओपन करना है। इसको खोलने के लिए हमारे पास में एक ओपनर होना चाहिए। ओपनर की मदद से हम इसको खोलेंगे। तो हमारे पास में एक चिमटा है, तो चिमटा से मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। उस तरह से आप लोग भी उसको खोल लोगे, या तो इस तरह का कोई चिमटा आपके पास में पड़ा है या फिर कोई एक ओपनर मिलता है इसी तरह का, अगर वो आपके पास में है तो उससे आप लोग इसको खोलोगे। लेकिन थोड़ा आराम से इसको खोलना है। तो इसको मैं यहाँ पर लगा करके और थोड़ा सा ऊपर करूँगा तो ये खुद ही बाहर निकल जाएगा। तो इस तरह से खुल गया, तो ऐसे इसको हम बाहर निकाल लेंगे। ठीक है दोस्त, इस तरह से खोल लिया हमने, इसको बाहर निकाल लिया। अब हमें जो भी काम करना है हमें इसी में काम करना है। लेकिन अगर आप लोगों का स्पीकर काम नहीं कर रहा है ना, ये अगर स्पीकर अगर आप काम नहीं कर रहा है, किसी एक में आवाज़ आता है किसी में एक में आवाज़ नहीं आता, तो उसके लिए आप लोगों को ये दूसरा वाला भी खोलना पड़ेगा और खोल करके यहाँ से भी इसको देखना पड़ेगा। तो मैं इसको खोल करके बताता हूँ आप लोगों को कि किस तरह से इसको सही किया जाएगा अगर आप लोगों के स्पीकर में आवाज़ नहीं आता है। तो सेम जैसे इसको हम ओपन किए उसी तरह से हम इसको भी ओपन कर लेंगे। यहाँ पे किसी ओपनर की मदद से थोड़ा सा ऐसे उठाएंगे तो ये बाहर निकल जाता है, आराम से निकल जाता है, ज़्यादा ज़बरदस्ती करने की ज़रूरत नहीं है, आराम से निकल जाता है ये। तो इसको हमें बाहर निकाल लेना इस तरह से, ठीक है। तो ये बाहर आ गया। बाकी के जो भी काम करना है इसके अंदर ही हमें वर्क करना है जो भी। बाकी की इसका बैटरी देख सकते हैं आप लोग, इसका बैटरी बहुत ही अच्छा है। इसका बैटरी यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, बैटरी बहुत अच्छा है। लेना चाहें तो आप लोग इसको ले सकते हैं, ये बहुत अच्छा ही कंपनी का ये, मैं तो यूज़ करता हूँ इसको, टाइजेंसी नाम है। फिर यहाँ पे सर्च कीजिए आप लोग फ्लिपकार्ट पे आप लोगों को मिल जाएगा, अमेजन पे मिल जाएगा, गूगल पे सर्च कीजिए वहाँ भी मिल जाएगा। तो बहुत अच्छा बैटरी स्टैंडर्ड भी। तो इसको कुछ भी नहीं करना है, खोल करके हमें अगर स्पीकर चेक करना है ना तो इस बैटरी को साइड में करेंगे और हम देख लेंगे कि इसका जो वायर है ये वायर सही से कनेक्ट है या फिर नहीं है। तो यहाँ पर तो हम लोग देख रहे हैं कि सभी वायर एक दूसरे से कनेक्ट है सही से। तो जहाँ पे ये है वहीं पे इसको हम लगा दे रहे हैं। मैंने आप लोगों को देखने के लिए बताया कि कैसे चेक करते हैं अगर स्पीकर सही आवाज़ नहीं आ रही स्पीकर में तो किस तरह से चेक किया जाता है। यहीं से अगर वायर टूटा हुआ रहेगा तो ही आवाज़ नहीं आएगा, या तो फिर वायर यहाँ से टूट गया रहता है। बहुत ज़्यादा चांसेस ये होता है कि वायर यहीं से टूटा गया रहता है, तो यहाँ से वायर कनेक्ट है सही से, तो हम इसको वापस से जैसे खोले थे वैसे पैक कर दे रहे हैं। बाकी मैंने आप लोग इसका बैटरी वैटरी दिखा दिया है। बैटरी बहुत ही अच्छा है। इसमें लेना चाहते हैं तो आप लोग फ्लिपकार्ट से इसको ऑर्डर कर सकते हैं। टाइजेंसी सर्च करने से मिल जाता है, टाइजेंसी सर्च करेंगे तो, ठीक है।
तो ये तो हो गया, उसको मैंने वैसे वापस से पैक कर दिया। फिलहाल हमें इसमें क्या करना है, इसका वॉल्यूम बटन काम नहीं करता है। अगर इसका भी अगर माइक स्पीकर काम नहीं करता ये वाला स्पीकर, तो उसके लिए भी यही प्रोसेस है कि आप पहले यहाँ से देख लेंगे कोई वायर यहाँ से टूटा हुआ तो नहीं है, या फिर कोई वायर यहाँ से छूट तो नहीं रहा है। कोई वायर छूट रहा है तो ज्वाइंट कर लीजिए, स्पीकर में आवाज़ आ जाएगा। फिर भी नहीं आता है तो हमें इसको खोलना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे सभी वायर जॉइंट है, यहाँ पे हमें कुछ भी नहीं करना है। फिलहाल हमें क्या देखना है कि इसका जो वॉल्यूम बटन है वो अपने आप ही कम होता है, ज़्यादा होता है, ये सब अपने आप ही इससे चलता रहता है। तो कभी कभी तो समस्या ये होता है कि ऐसी प्रॉब्लम होता है तो इस तरह का समस्या का सामना करना पड़ता है। लेकिन अगर ऐसी प्रॉब्लम नहीं है तो फिर क्या हो सकता है कि ये जो हमारा ढक्कन है, ये देख रहे हैं आप लोग, जिसको हम बंद करते हैं, तो इसका ये जो पॉइंट है ना, और वॉल्यूम का ऑन ऑफ करने वाला, ये देखिए ये पॉइंट जो होता है, ये जो दबाता है इसको, इसमें से कोई एक बड़ा हो गया होता है, या फिर थोड़ा सा नीचे नीचे रहेगा तो फिर ज़्यादा दबाना पड़ेगा, और थोड़ा सा बड़ा हो गया रहता है तो वो ऑटोमेटिक इसको प्रेस करके रखता है, दबा करके ही रखता है हमेशा ही। तो किसी एक कोई दबा कर रखेगा तो वॉल्यूम ज़्यादा होगा नहीं। तो इसी ये समस्या, इसके में यही समस्या है। आप देख रहे होंगे यहाँ पे ये वाला छोटा है, ठीक है, लेकिन ये वाला बड़ा है। ऐसे करेंगे तो आप लोग दिखाई दे रहा होगा कि ये वाला जो है इसका वॉल्यूम बटन के ऊपर जो ये पॉइंटर है ये छोटा सा है और ये थोड़ा बड़ा है। तो कुछ भी नहीं करना है, हमें इसको थोड़ा सा हल्का सा कट कर लेना है किसी भी चीज़ की मदद से। हम अब थोड़ा सा इसको कट कर लीजिए और कट करके थोड़ा सा छोटा कर लीजिए, बस समस्या का समाधान हो जाएगा। वॉल्यूम कम ज़्यादा हो रहा है अगर इसके वजह से, तो ये ठीक हो जाएगा इसी से, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हमें एक ब्लेड लेना है और ब्लेड की मदद से इसको थोड़ा सा ऐसे कट कर लेना है। मैं इसको थोड़ा सा कट कर दे रहा हूँ। और अगर आप लोगों को कट नहीं करना है ना तो कोई बात नहीं, आयरन जिस आयरन से आप लोग काम करते हैं उस आयरन से थोड़ा सा इस पर रखेंगे तो ये तो प्लास्टिक है, थोड़ा सा पिघल जाता है। बहुत कम ही इसको पिघलाना है, थोड़ा सा बस ना मात्र थोड़ा सा इसको पिघला देंगे, ये अंदर चला जाएगा, हो जाएगा, बस उतने से ही आपका काम हो जाएगा। अगर ज़्यादा एक बड़ा हो गया है तो ठीक है, ऐसा होता है ना, पॉइंटर एक बड़ा हो गया एक छोटा हो गया, तो ये वाला ज़्यादा बड़ा है तो इसको दबा करके रखता होगा, इस बटन को हमेशा प्रेस करके रखता होगा हमेशा ही। और इस पर निशान भी आ चुका है, देख रहे हैं आप लोग, इस पर निशान भी आ गया, ज़्यादातर इसको प्रेस करके रख रखा है इसके लिए। तो पॉइंट इसके में यही प्रॉब्लम था जो मेरे को लग रहा है कि, तो इसको मैंने अभी छोटा कर दिया है और लगा करके देखता हूँ कि ये सही हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर आप लोगों में इसे कट करने के बाद भी अगर नहीं हो रहा है तो आप लोग इसको खोलेंगे, ये वाला जो बिंदी है इसको निकालेंगे बाहर और निकाल करके इसको थोड़ा सा साफ़ कर लेंगे, हो जाता है सही। तो यही सब समस्याएं होती हैं। अगर वॉल्यूम कम ज़्यादा हो रहा है तो या तो ये ज़्यादा बड़ा हो गया होगा, या फिर ये जो बटन है इस बटन को आप लोग बाहर निकाल लेंगे, ऐसे ही नाखून से ऐसे करने से ये बाहर निकल जाता है। मैं आप लोगों को एक दूसरा लेकर के दिखा देता हूँ। मान लीजिए कि ये वाला है, ठीक है, इसमें का तो मैंने निकाल रखा है, एक दूसरा प्लेट लेकर के आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। मान लीजिए कि ये प्लेट है और फिर इसको क्या करना है हमें कि इसको निकाल लेना है, ये जो बिंदी है ना इसको बाहर निकाल लेते हैं, बहुत आसानी से ये बाहर निकल जाता है। तो इस तरह से इसको बाहर निकाल लेंगे इस वाले को, ठीक है, इस वाले को बाहर निकाल लेंगे और निकाल के और इसको भी साफ़ कर देंगे और इस वाले को भी साफ़ कर देंगे और साफ़ करके इसको वापस से ऐसे ही पैक करके और लगा देंगे। तो अगर इसको छोटा करने के बाद भी अगर फिर भी वॉल्यूम कम ज़्यादा हो रहा है अपने आप ही, तो फिर इसको आप लोग साफ़ कर लोगे, ठीक है, फिर ये दूर हो जाएगा, जो समस्या है वो दूर हो जाएगा। फिलहाल मैंने इसको छोटा कर लिया है और इसको मैं वापस से इसी में पैक कर देता हूँ, फिर मैं इसको चेक करता हूँ कि सही हो रहा है या फिर नहीं हुआ है। तो मैंने इसको पैक कर लिया इस तरह से, जैसे मैंने इसको खोला था उस तरह से मैंने इसको पैक कर लिया है। अब वापस से मैं यहाँ से कनेक्ट किया हूँ ना, तो यहाँ पे मैं इसको क्या करूँगा, प्ले करूँगा और वॉल्यूम ज़्यादा कम करके मैं देखूँगा कि कम और ज़्यादा वॉल्यूम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पर यूट्यूब चला करके यहाँ पर मैं इसको ओपन कर देता हूँ और करके मैं देखता हूँ कि कम ज़्यादा वॉल्यूम हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। तो इसको मैं ऐसे कर दिया और थोड़ा सा इसका मैं पहले आवाज़ ज़्यादा करता हूँ, फिर देखता हूँ कि आवाज़ ज़्यादा आ रही कि नहीं। तो इसका आप शायद आप लोगों का आवाज़ सुनाई दे रहा होगा। तो इसका वॉल्यूम मैंने ज़्यादा किया है अभी, अब मैं इसका वॉल्यूम कम करता हूँ, बिल्कुल ही कम कर देता हूँ। तो अब इसका आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, आप लोगों को सुनाई नहीं दे रहा होगा कि ज़्यादा हुआ है कि नहीं हुआ है, और यहाँ पे दिखाई भी नहीं दे रहा होगा, ठीक है, क्योंकि ये पुराना ओल्ड मॉडल का ये मोबाइल है तो इसमें दिखाई नहीं दे रहा होगा। बाकी वॉल्यूम कम ज़्यादा होने लगा है। ऐसा समस्या अगर आप लोगों के किसी भी नेक बैंड में आ रहा है कि वॉल्यूम
कम ज़्यादा नहीं होता, ज़्यादा करो या फिर कम करो वो अपने आप उतने पे ही सेट रहता है, ना ज़्यादा होगा ना कम होगा या फिर बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रहा है। तो यही सब समस्याएं होती हैं, या तो वायर टूट गया रहता है या फिर इसका जो एक बटन है, एक बटन जाम हो गया रहता है, काम नहीं करता है, उसके वजह से समस्या आता है, या फिर वायर जो है वो यहाँ से टूट गया होता है। तो तीनों ही समस्या मैंने आप लोगों को बता दिया है। इस तरह से आप लोग अपने नेक बैंड को सही कर पाएंगे अगर वो काम नहीं कर रहा है तो दोस्त उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो बनाता रहता हूँ, जिसे देख करके आप खुद से अपना नेक बैंड, ब्लूटूथ एयर स्पीकर या फिर ब्लूटूथ स्पीकर सब कुछ आप यहाँ से खुद से देख करके सही कर पाते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तो तक के लिए धन्यवाद।